नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल बाबू जोशी नौलखी में। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, कई बार आपने देखा होगा कि आपकी गाय भैंस है वो जब आराम कर रहा होता है पशु, उस समय खांसी आती है उसको, या आधी रात को पशु है वो खांसता रहता है। तो इसके पीछे के कारण क्या है साथियों, यानी पशु दांसता क्यों है, यह भी हम जानेंगे। और साथ में यह भी जानेंगे कि आखिर हम इलाज क्या करें घर पर, ताकि हमारा पशु है वो दांसना खांसना बंद कर दे और पशु आराम से रहे। क्योंकि खांसी आना कोई मामूली काम नहीं है साथियों। पशु जब खांसता रहता है तो पशु की दिक्कत होती है, पशु का जो पूरा अंदर का जो हिस्सा है वह पूरा डामाडोल हो जाता है, पशु दूध भी कम कर देता है, स्ट्रेस में रहता है पशु, और धीरे धीरे पशु कमज़ोर भी होने लगता है। तो ऐसे में हमें इस प्रकार की खांसी जो आधी रात को आए या दोपहर के समय जब पशु आराम कर रहा होता है, उसे कंट्रोल करना बेहद ज़रूरी है साथियों। तो इसके पीछे मेनली 3-4 कारण रहते हैं, मैं आपको बताने वाला हूँ। वो कारण कौन कौन से हैं और साथ में उपाय भी मैं आपको बताऊंगा। तो पहला जो कारण है साथियों, इसमें कई पशु चंचल होते हैं साथियों। जब हम हमारे पशु का दूध निकालते हैं तो कई बार तो किसान पशुपालक दूध निकालने से पहले चाटा बांटा दे देते हैं, कई पशुपालक वो दूध निकालने के बाद चाटा बांटा रखते हैं साथियों। तो जो हम बांटा दे रहे हैं पशु को, जो हम संतुलित आहार दे रहे हैं, वह जब हम रखते हैं पशु के आगे तो पशु से तुरंत उस पर टूट पड़ता है और उसे जल्दी जल्दी खाने की कोशिश करता है, क्योंकि उसे डर रहता है कि कहीं पड़ोसी पशु है वो न खा ले। तो उस चक्कर में पशु का जो यानी जो जल्दी से खाने का जो सिस्टम शुरू होता है पशु का, उसकी चंचलता के कारण इससे पशु की अड़सूंठ चली जाती है कई बार। और वह अड़सूंठ अगर लगातार चली जा रही है, यानी आपने पहले दिन रखा, पशु ने उसे सेटल कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, दूसरे दिन भी ये दिक्कत रही, तो अगर यह लगातार प्रक्रिया रहती है अड़सूंठ जाने की, तो इससे पशु के खांसी आना शुरू हो जाता है साथियों। तो इस खांसी को हम कैसे रोकें साथियों, यह भी इम्पोर्टेंट है, यह भी मैं आगे बताऊंगा। दूसरा जो कारण है खांसी आने का साथियों, इसके अंदर क्या होता है कि जो मौसम का जो चेंजिंग होता है साथियों, यानी जो जलवायु में परिवर्तन आता है, या तो बरसात का मौसम होता है और बरसात के बाद जो सर्दी का मौसम आता है खास तौर से, ऐसे मौसम में फंगस हो सकता है साथियों। यानी किसी भी प्रकार का जो फंगस फफूंद है वह पशु के शरीर में पहुँच सकता है, और वह विषाणु पशु के जो खांसी की प्रक्रिया, जो गले में खराश है वो पैदा कर देता है। तो इससे भी हमें हमारे पशु को बचाना है। तो इसके लिए हमें सावधानी क्या रखना है कि हमें हमारे पशु को हमेशा शुद्ध और सही जो भोजन है वह देना है। जो पशु खा रहा है, जो खुरली है पशु की, उसको हमेशा साफ सफाई रखनी है साथियों। उसके अंदर किसी भी प्रकार की नमी न हो। कई बार बरसात आती रहती है और जो गिल्ली तूड़ी, हरा चारा गिल्ला और उसी के अंदर गिल्ला चाटा वह पड़ा रहता है, वो धीरे धीरे सड़ने लगता है, क्योंकि उसके अंदर जो गैस निकलती है सड़ने के बाद, तो उसके अंदर जीवाणु पैदा हो जाते हैं, कीटाणु पैदा हो जाते हैं खुरली के किनारों के आसपास। पशु से जब भूखा रहता है तो खा तो लेता है, लेकिन जब वह उसे पचाने की कोशिश करता है, जब पशु जुगाली करता है, उस समय प्रॉब्लम आती है और पशु के खांसी शुरू हो जाती है साथियों। तीसरा जो कारण है, तीसरे कारण में हमें क्या देखना है कि कहीं पशु के पेट में कीड़े तो नहीं है, या लंग्स वर्म फेफड़ों में कीड़े तो नहीं है, क्योंकि जब पेट में कीड़ों की संख्या बढ़ जाती है तो जो कीड़े हैं वो फेफड़ों में चले जाते हैं। तो हमें हमारे पशु को पेट के कीड़ों की दवा प्रॉपर रूप से देते रहना है। खास तौर से ऐसे मौसम में, जब बरसात का मौसम हो, नमी युक्त मौसम हो, ऐसे मौसम में तो हमें 60-65 दिनों के अंतराल से ही खुराक देना है हमें हमारे पशु को, ताकि जो पेट के कीड़े हैं वो ज़्यादा मात्रा में न पनपे। हमें उन्हें रोकना बेहद ही आवश्यक है साथियों। तो हमें हमारे प्रेग्नेंट पशु को प्रेगनेंसी सेफ दवा देना है, और जो हमारा पशु प्रेग्नेंट नहीं है उनको हम साधारण जो दवा कीड़े मारने की वो दे सकते हैं साथियों। ये जो 3 कारण है मेनली ये रहते हैं पशु के खांसी आने के। जब फेफड़ों में कीड़े हो जाएंगे तो पशु के जो पाचन की जो प्रक्रिया है वह प्रभावित होगी और पशु खांसेगा साथियों। और पशु खांसेगा तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। तो हमें करना क्या है, उपाय हम क्या करें ताकि पशु की जो खांसी आ रही है, सूखी खांसी या जो गले में खराश है, तो इसके लिए हमें सबसे पहला जो उपाय करना है साथियों, मैं आपको 3 उपाय बताऊंगा, जो भी आप सुविधा के अनुसार कर सके कर लेना साथियों। पहला जो उपाय है उसमें आपको तकरीबन 15 पीस काली मिर्च का लेना है साथियों। 15 पीस काली मिर्च का लें और उसे अच्छे से कूट लें। उसे बारीक करने के बाद आप तकरीबन 100 ग्राम जो देसी हमारा घी है गाय का, उसको उबाल लें और उसके अंदर काली मिर्च का जो हमने पाउडर बनाया है वह डाल दें। और वह उबला हुआ घी और उबली हुई हमारी जो काली मिर्च है उसको ठंडा होने के बाद उसके अंदर 20 ग्राम हल्दी डाल दें और अच्छे से मिक्स कर लें। हल्दी, काली मिर्च और जो देसी घी है हमारा, इन तीनों का मिक्सर है वह हमें हमारे पशु को पिलाना है या खिलाना है साथियों। कब पिलाना है, जब हमारा पशु आराम कर रहा होता है, यानी जो खांसी आने की जो स्टेज है हमारी, जो पशु ज़्यादातर जो आराम कर रहा होता है उसमें खांसता है, उससे ठीक पहले हम वह दवा दे देंगे जो मैंने ये फॉर्मूला बताया, यह हम दे देंगे साथियों।
दूसरा जो हमें उपाय करना है, दूसरे उपाय में हमें 1 लीटर छाछ लेनी है साथियों, और उसके अंदर 100 ग्राम गूंद कतीला लेना है, और तकरीबन 50 ग्राम हमें तुलसी के जो पत्ते आते हैं वो लेने हैं। इन तीनों को हमें अच्छे से मिक्सअप करना है। तुलसी के पत्तों को थोड़ा पहले कूट लें, थोड़ा बारीक कर लें, थोड़ा जिगर लें, ताकि उसका रस है वो अच्छे से छाछ के अंदर घुल मिल जाए। उस छाछ के अंदर वह रस मिल जाएगा साथियों। उसके बाद जो गूंद कतीला है वह भी अच्छे से मिल जाएगा। इन तीनों को हमें एक साथ कर लेना है, और पशु को खिलाते समय हमें 100 ग्राम सरसों का तेल उसके अंदर डाल देना है साथियों। इससे भी पशु की जो खांसने की तकलीफ़ है वह दूर हो जाएगी। तीसरा जो उपाय हम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं साथियों। तीसरा उपाय भी बहुत बढ़िया है। तीसरे उपाय में हम हमारे पशु को 100 ग्राम शहद देंगे साथियों। अगर बड़ा पशु है, छोटा पशु है तो आप 60-70 ग्राम शहद भी दे सकते हो। 100 ग्राम शहद के अंदर आपको तकरीबन 20 ग्राम हल्दी पाउडर डालना है। 20 ग्राम हल्दी पाउडर डालने के बाद उसको आप अच्छे से मिक्सअप करें और अपने पशु को चटा दें साथियों। इससे भी आपका पशु है वो जो खांसी आ रही है पशु को, हल्की सूखी खांसी, उसमें आपको पशु को राहत मिलेगी। आप ये जो मैंने फार्मूले बताए हैं तीनों, वो अपने प्रेग्नेंट पशु पर भी आजमा सकते हो और बिना प्रेग्नेंट पशु पर भी आजमा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके साथ साथ हमें हमारे पशु की देखभाल प्रॉपर करनी है, जो खान पान है उसकी व्यवस्था सही से करनी है, पशु को आराम करवाना है प्रॉपर रूप से, और साथ में हमारे पशु को समय पर पानी पिलाना है साथियों। इन सभी बातों का ध्यान रखकर हम हमारे पशु को जो खांसी आती है पशु को रात भर या दोपहर के समय, उससे हम निजात दिला सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। जय हिंद।